जैसे ही आप इसको टच करोगे ये खचाखच दर्दनाक और खतरनाक तीर जैसे नुकीले कांटे आपके अंदर घुसा देगा। मजाक से हटके एक दो नहीं बल्कि सौयों कांटे खटाखट आपके अंदर। लेकिन ये जानवर तभी कांटा मारता है जब आप इसके पिछवाड़े में उंगली करोगे, और अगर आप इसके साथ प्यार मोहब्बत से रहोगे, इसको खिलाओ पिलाओगे तो ये आपको कुछ नहीं करेगा, और यहाँ तक कि ये आपको अपने खतरनाक कांटे भी टच करने देगा। लेकिन क्या इसके कांटों में जहर होता है और इसको टच करने से हमारी मौत हो जाएगी? वो जानने से पहले अगर आप कोई कांटा मारने वाले जानवर नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, कांटा मारने वाला जानवर नहीं। इसके कांटे जहरीले नहीं होते। बाकी मेरे फोन में अभी 10% बैटरी बचा है। आपके फोन में कितना बचा है नीचे कमेंट्स में बता।